क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे ऑल इन वन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं कि युवराज सिंह भारतीय क्रिकेट के सबसे दाकड़ खिलाड़ी है तो इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों, युवराज सिंह अब बाहर की लीग्स में काफी खेलते हुए नजर आ रहे हैं। संन्यास के बाद हाल ही में युवराज सिंह ने जायंट टी20 लीग भी समाप्त की है। दोस्तों, आपको इसी के लिए युवराज सिंह अब बाहर की लीग्स में धूम मचाते हुए नजर आएंगे। हाल ही में टी10 लीग के कार्यकर्ताओं ने कंफर्म किया था कि टी10 लीग में युवराज सिंह खेलते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दो, जायंट टी20 लीग में भी युवराज सिंह का बल्ला काफी जोरों शोरों से बोल रहा था, जिसके बाद अब बाहर की लीग्स में धूम मचाते हुए नजर आएंगे युवराज सिंह। दोस्तों, आपको बता दूं, जायंट टी20 लीग में भी युवराज सिंह ने काफी तूफानी बल्लेबाजी की थी। इसी के लिए अब टी20 लीग के कार्यकर्ता भी उन्हें शामिल कर रहे हैं टी10 लीग के लिए। इसी के लिए सूत्रों के अनुसार ये भी पता चला है कि युवराज सिंह अब काफी तूफानी फॉर्म में भी नजर आ रहे हैं। काफी सारे युवराज सिंह प्रैक्टिस मैच और दूसरे भी मैचेस खेलते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दूं, युवराज सिंह हमारी भारतीय टीम के काफी धाकड़ और शानदार खिलाड़ी हैं। ऐसे में देखना ये होगा कि टी10 लीग में युवराज सिंह का प्रदर्शन कैसा रहता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या टी10 लीग में युवराज सिंह को खेलना चाहिए या नहीं? इसका जवाब हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर वीडियो सही हो तो दिल से लाइक करें और इसी क्रिकेट की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।